दोस्तों मैं पहुंच गया हूं अनलोडिंग पॉइंट पे। देख सकते हो आप लोग, मेरी गाड़ी खाली हो रही है। गाड़ी खाली होने के बाद अब मैं चलता हूं होटल पे। ठीक है, देख लीजिए खाली हो रही है अभी। मैं चलता हूं, आ गया होटल पे। खाना आ गया मेरा दोस्तों। अब खाना खा लेता हूं। खाना खाने के बाद ट्रांसपोर्ट पे जाना पड़ेगा, उधर बात करनी पड़ेगी। ठीक है, बात करके देखते हैं किधर का लोड मिलता है।